ये गाइस हम पहुंच चुके हैं खान कोच पे और यहाँ से टिकट लिया है 2000 रुपये का ताफ्तान बॉर्डर तक का और गाड़ी ये बिल्कुल तैयार खड़ी हुई है। तो अभी इस गाड़ी में हम ताफ्तान बॉर्डर तक जाएंगे और ताफ्तान बॉर्डर पे जाने के बाद वहाँ से कौन से होटल में हम स्टे करते हैं, मैं स्टे करता हूँ और कौन से किस तरह फिर वहाँ से आगे हम बॉर्डर पे जाएंगे वो इंशाल्लाह बताएंगे। और यहाँ से अब ताफ्तान बॉर्डर का जो है हमारा सफ़र अभी 5 मिनट से 10 मिनट में शुरू होने वाला है। तो बड़ी अच्छी मेरी लग थी कि यहाँ पे आते साथ ही जो है बस भी तैयार थी, तो उस बस की टिकट ले ली है और अब हम इस बस में बैठ रहे हैं। तो ये बस है ताफ्तान बॉर्डर तक। जी तो हम ये पहुंच गए हैं ताफ्तान सिटी में एंटर हो रहे हैं।